नमस्कार दोस्तों, ये है शक्तिमान ट्रक जो 4x4 में आता है। बहुत ही मजबूत और जानदार कंपनी थी। 80 के दशक में चालू हुए, 90 के दशक में बंद हो गई क्योंकि 90 के दशक में इंडियन मार्केट में डीजल गाड़ी आने लग गई। और ये है केरोसिन वाला ट्रक, तो कंपनी ने अपडेट नहीं किया, तो इसकी वजह से उसको, और बहुत ही हेवी ट्रक था और कॉस्टली हाइक थी। जो शक्तिमान नाम से ही के आधार पर देख सकते हो आप, शक्तिमान ट्रक बहुत ही मजबूत था। पहाड़ों पे और बड़े बड़े पत्थर तो उठाने में बहुत ही मजबूत गाड़ी था। और आपको कहीं पे भी लेके जाओ, जंगल में लेके जाओ, नदी में, तो हर किसी को रौनता वो आगे चलता था। हम कारपेंटर साहब किया और पंपिंग किया और ये किया, चालू भी हो गया। इतना स्मूथ चालू हुआ कि जैसे कल बंद पड़ा और आज हमने चालू कर दिया हो। शक्तिमान ट्रक के लिए एक बार लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए दोस्तों। और ट्रक को देख के ऐसा नहीं लगता, देखो कितना मजबूत ट्रक है। जैसे शक्तिमान ऐसे नाम दे रखा, लेकिन दानव